स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों यहाँ पर आपको मिलते हैं लेटेस्ट अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, खाता बुक, क्विज के आंसर। इसके अलावा और भी ऑफ़र, व्हाट्सएप ऑफ़र आते हैं, सबकी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर सबसे पहले मिलती है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर IFB वॉशिंग मशीन क्विज के आंसर बताने जा रहा हूँ। तो सबसे ऊपर आपको दिखा रहा होगा प्राइम डे में। इसके बाद में आपसे यहाँ पर 5 सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। प्राइस है 20,000 रुपीज़। स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन है आपका है फर्स्ट वाला, आपको उस पर क्लिक कर देना है, ट्राई सील्ड प्रोटेक्शन। इसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आपके सामने सेकंड क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन है फोर्थ वाला, आपको उस पर क्लिक कर देना है, ऑल ऑफ द अब। थर्ड क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन है आपका थर्ड वाला, एक्वा एनर्जी। इसके बाद में आपके सामने आ चुका है, आपके सामने फोर्थ क्वेश्चन आ चुका है। इसका आंसर ऑप्शन है आपका फर्स्ट वाला, कार्डल वॉश। आपके सामने यहाँ पर फिफ्थ और लास्ट क्वेश्चन आ चुका है। इसका आंसर ऑप्शन है फर्स्ट वाला, रिफ्रेश। आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर सबमिट कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर इसमें बताए जाएंगे 30 अगस्त को। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो अपने दोस्तों में कीजिए शेयर एंड लाइक। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।